ते राजपाल तक पहुंचने च भी साथ दिता किसानां करके। असीं खुद किसान दा किसान परिवार नूं बिलोंग करदे आं, किसान दे पुत भतीजे आं, ते असीं किसानां लई साडी जान हाजर है। पर ਤਾਂ ਕਿ ਕੱਲ ਦਾ ਸਾਥ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਸ ਕਰਕੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੇ ਕਿ ਪੂਰਾ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਸੈਂਟਰ ਤੱਕ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਪਹੁੰਚੇ, ਉਹ ਇਕੱਠਾ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਤੇ। ਪਰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਾਂਗਰਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅੱਤਸ਼ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਚਲਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਲੱਡੂ ਵੰਡ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਟਾਕੇ ਚਲਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿੱਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਇਹ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਹੈ, ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬਿੱਲਾਂ 'ਚ। ਪੰਜਾਬ ਵੱਲੋਂ ਉਸ ਉਹਨਾਂ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਬਿੱਲਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਅਮੈਂਡ ਕਰਨ ਦੀ ਤਜਵੀਜ਼ ਹੈ, ਬੇਨਤੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ, ਇਹ ਤਾਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਦੁਆਰਾ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਹੁਕਮ ਨੂੰ ਕੋਈ PT ਮਾਸਟਰ ਉਹ 'ਚ ਬਦਲਾ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਭੇਜ ਦੇ ਅਤੇ ਹਜੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚਿਆ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਭੰਗੜਾ ਪਾਉਣ ਲੱਗ ਜੇ, ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਹਜੇ ਵੀ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਮੈਸੇਜ ਗਿਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਕੱਠਾ ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਤੇ। ਪਰ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨਮਰਜ਼ੀਆਂ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਘੱਟਾ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰਨ ਕਿ ਸਾਥ ਦੇ ਤਾ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਰਾਖਾ ਇਹ ਵੋ ਟਾਈਟਲ ਰੱਖ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਰਾਖੇ ਬਣ ਗਏ। ਹਜੇ ਤਾਂ ਲੜਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਲੜਾਈ ਤਾਂ ਹਜੇ ਵੀ ਸੈਂਟਰ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿਣ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਜੇ MSP ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿੱਲ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਕਿ MSP ਤੋਂ ਘੱਟ ਜਿਹੜਾ ਖਰੀਦੂਗਾ ਉਹਨੂੰ 3 ਸਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦੀ ਤਜਵੀਜ਼ ਹੈ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੈਂਟਰ ਜੇ MSP ਤੋਂ ਹੀ ਮੁੱਕਰ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ੰਕਾ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਨਸ਼ਾ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜੇ MSP ਤੋਂ ਹੀ ਮੁੱਕਰ ਗਿਆ ਫਿਰ ਘੱਟ ਵੱਧ ਦਾ ਕੀ ਹੈ? ਨੰਬਰ 2 'ਤੇ ਜੇ ਸੈਂਟਰ ਨੇ ਕਹਿਤਾ, ਸੈਂਟਰ ਦੀਆਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਕੁ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ, ਬਾਕੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਖਰੀਦਦੇ। ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਪਲੇਅਰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦਦਾ, ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਫਸਲ ਬਚ ਗਈ ਉਹਨੂੰ ਕੌਣ ਚੱਕੂਗਾ ਜੀ? ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਵੇਚੂਗਾ ਕਿਸਾਨ? ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ MSP ਦਾ ਬਿੱਲ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ। ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ MLA ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਵਾਕਆਊਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਗਰੰਟੀ ਕਰੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਫਸਲ ਬਚ ਗਈ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਸੈਂਟਰ ਦੀਆਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੇ ਖਰੀਦਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਚੱਕਾਂਗੇ, ਨਾਲ ਖਰੀਦ ਦੀ ਗਰੰਟੀ ਵੀ ਦੇਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦਾਣਾ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਆਪਣੀ MSP ਲਾਗੂ ਕਰੇ। ਅਤੇ MSP 'ਤੇ ਕਣਕ ਅਤੇ ਝੋਨਾ ਕਰਤੇ, ਮਾਲਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਪਾਹ 'ਤੇ ਨਰਮਾ ਰੋੜ ਰਿਹਾ, ਕੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸਾਨ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੀ? ਜਾਂ ਉਹ ਕਪਾਹ ਨਰਮਾ ਮੱਕੀ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਫਸਲਾਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਸੋ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਘੱਟਾ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰਨ ਇਹ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਹੀਰੋ ਬਣ ਗਏ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਰਾਖਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਟਾਈਟਲ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸੀ ਨੇ, ਲੱਡੂ ਵੰਡ ਰਹੇ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਚੁੱਲ੍ਹਿਆਂ 'ਚ ਅਜੇ ਵੀ ਅੱਗ ਨਹੀਂ ਮੱਚੀ। ਇਹ ਲੱਡੂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਦੇ 2022 ਵਾਲੇ ਫੁੱਟ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ 'ਚ ਨੇ। ਲੜਾਈ ਸੈਂਟਰ ਨਾਲ ਲੜਨੀ ਪਊਗੀ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ। ਜੇ ਇੰਨੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਰਾਖੇ ਕਹਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਤੋਂ ਸਾਈਨ ਕਰਾ ਕੇ ਲਿਆਉਣ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੱਕ ਕੇ ਬਿੱਲ ਪਰਾਂ ਮਾਰਨੇ ਨੇ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਐਕਟ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ ਕੋਈ ਇਹ। ਸੋ MSP ਦਾ ਬਿੱਲ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਖੁਦ ਗਰੰਟੀ ਦੇਵੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ MSP ਦੇਵਾਂਗੇ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਫਸਲ ਬਚ ਗਈ। ਲੜਾਈ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ, ਲੜਾਈ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਲਓ ਜੀ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕਾਨੂੰਨ ਇੱਥੇ ਲਿਆਂਦਾ, ਇੱਥੋਂ ਪਾਸ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਲਾਗੂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜੀ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਤਾਂ। ਸੋ ਕੱਲ੍ਹ ਮੀਤ ਹੇਰ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਕੱਲ੍ਹ ਇਹੀ ਬੋਲਿਆ, ਸਾਡੇ ਇਹ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਗਰੰਟੀ ਦੇਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਫਸਲ ਦਾ ਕੱਲਾ ਦਾਣਾ MSP 'ਤੇ ਚੁੱਕਾਂਗੇ, ਨੋਟ ਓਨਲੀ ਕਣਕ ਝੋਨਾ, ਬਾਕੀ 21 ਫਸਲਾਂ ਕਿਉਂ ਛੱਡਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ? ਸੋ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਹੈ, ਵਿਚਾਲੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਪਾਇਆ, ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਕਰ ਦੂਗੀ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਆਲਰੇਡੀ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ MSP ਤੋਂ 700-800 ਰੁਪਇਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭਾਅ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ? ਸੋ ਇਹ MSP ਸ਼ੋਰ ਕਰੋ, ਪਲੱਸ ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਬਿੱਲ ਨੇ ਉਹ ਰੱਦ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੋ ਗਏ ਉਹਦੇ ਨਾਲ। ਇਹ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਫੜਾ ਕੇ ਆਏ ਆ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਜਿੱਤ ਗਏ ਉਹ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ। ਸੋ ਇਹ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ 'ਚ ਨਾ ਰਹਿਣ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਉਣਾ ਹਰਾਮ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਅਸੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਬਿੱਲਾਂ ਬਾਰੇ ਇਕੱਲਾ ਕਲੋਜ਼ ਬਾਰੇ ਸਮਝਾਉਣਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਨੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ? ਸੋ ਜੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕੋਈ MSP ਖਰੀਦ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦਦਾ, ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਕੱਲ੍ਹ ਮੀਤ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਉੱਥੇ ਕਰਪਸ਼ਨ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਮੀਤ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗਾ ਉਹ ਕਲੀਅਰ ਕਰਨ ਕਿ ਜੇ ਕੋਈ MSP ਨਹੀਂ ਖਰੀਦਦਾ, ਬੇ 100 ਕੁਇੰਟਲ 'ਚੋਂ ਮੈਂ 50 ਕੁਇੰਟਲ ਖਰੀਦੂੰਗਾ ਤੇਰੀ, ਕੋਈ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਪਲੇਅਰ ਕਹਿੰਦਾ।
देखो जी, जिमें मान साहब ने पहला भी क्लीयर करता कि जेडे कानून सेंटर गौरमेंट ने बनाया पार्लीमेंट च पास होए ने, उस तो बाद राष्ट्रपति की मोहर लगी है, पंजाब सरकार उन्होंने अमेंडमेंट किदा कर सकती है। पंजाब सरकार ने असी कल भी कहा सीगा भी जेड़ा कोई आपका जेड़ा कानून है वह लैके आना चाहिए। ये गल का ही सानू पहला तो ही शक सी, इस करके असी वैसे तो कानून मुताबक जेड़े बिल ने यह सानू पहला 15 दिन पहला मिलने चाहिए सी, पर असी 2 दिन पहला भी सैशन तो स्पीकर साहब को गए क्योंकि सानू उदों दा ही खासा सीगा भी ये जेडे सानू बिल नहीं दे रहे कोई ना कोई चाल है। असी स्पीकर साहब को गए, असी उन्होंने कहा भी सानू जी 15 दिन पहला नहीं 2 दिन पहले ही बिलों की कापी दवा दो, सानू 2 दिन पहला नहीं दी, असी 1 दिन पहला बेनती की ता नहीं दी। असी विधानसभा के अंदर धरना लाया तो विधानसभा के अंदर जेडे फाइनैंस मिनिस्टर ने मनप्रीत सिंह बादल ने अंदर कहा कि जी 5 बजे तक जेडे बिल ने वो सारे मैंबरस को मिल जाएंगे। असी सारी रात अंदर बैठे रहे, सानू बिलों की कापी तक नहीं दी गई, वो इस करके नहीं दी गई क्योंकि कैप्टन अमरिंदर सिंह जिन्हों ने पहला भी मिली भुगत करके भाजपा के नाल जिहड़े 2019 तो जिन्हों पता सीगा जिन्हों के आपदे कांग्रेस के मैनीफेस्टो दे विच सी, उन्होंने अज भी मोदी सरकार के नाल मिली भुगत करके जिहड़ा यह ड्रामा लिया जिहड़ा उन्होंने कल अंदरले एक बयान तो भी साबित हो गया क्योंकि मोदी सरकार ने उन्होंने कहा भी पंजाब च किसानां दा गुस्सा बहुत वधदा जा रहा है, प्रदर्शन बहुत वड्डे लैवल ते हो रहे हैं, तुसीं किसानां दे जिहड़े धरने है उन्होंने चुकाने लई कोई राह लभो। तुसीं देखो बिल लैके आंदा सेंटर दी अमेंडमेंट दा, पहली गल ही विधानसभा च खड़े होकर मुख्यमंत्री साहब ने की कही, आ देखो जी मैं हुण जिहड़ी अमेंडमेंट ले आंदी बिल ले आंदा हुण जिहड़े किसानां नूं बेनती है तुसीं धरने चक लो। ये गल तो साफ हुंदा है भी मोदी सरकार दी कहण ते एक ड्रामा मोदी दे नाल मिलके कैप्टन अमरिंदर सिंह ने जिहड़ा उह खेडिया जिहदे नाल इन्हां ने कल साबित करता विधानसभा च कह के भी तुसीं जिहड़े आ धरने आ किसानां नूं चक लो, किसान धरने कल ही चक्कण। जे तुसीं कहने हो कि असीं जी उहदे च अमेंडमेंट करती असीं परचा देवांगे जिहड़ा 3 सालां जिहड़ा MSP तो घट खरीदू, सेंटर ने CCL लिमिट बंद कर देनी है, तुसीं कहने हो असीं खरीद नहीं सकते साडे कोल पैसे है नहीं, व्यापारी कहूगा जी मैं पंजाब चाहूँगा तो जे मैं घट खरीदूंगा MSP तो मेरे से परचा होगा, तो दसो किसान जाऊगा किधर नूं, उहदे खरीदूगा कौन आ। सो यह किते ना किते पंजाब दे किसानां नूं जिहड़े अज आर पार की जिंदगी मौत की जिहड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं उन्होंने नाल कल असी समझते हाँ बहुत वड्डा धोखा होयागा। कल असी विधानसभा के अंदर भी साडे लीडर ऑफ ओपोजिशन ने अमन अरोड़ा जी ने कल असी भी अंदर यह सवाल चुके सीगे कि तुसी जे थोड़े कोले इनकम दे सोर्स नहीं हैगे इहदा कोले लोकां दी गलती थोड़ी है, पंजाब कोले किन्ने स्रोत ने, पंजाब दे विच अज घट्टो घट 7-7 हज़ार करोड़ मैं कहना जे पंजाब सरकार MSP नहीं दे सकती गरंटी तो अस्तीफा दे देन कैप्टन साहब असी करके दिखा देंगे, ये थोड़ी होंगे सरकारां कोले बहुत साधन होंगे ने, सरकारां कोले बहुत पावर होंदियां ने, सो कितें ना कितें भज रहे ने, सिर्फ 2 तरीके करके जिहड़ा बिल है वह लुकोया जांदा है विरोधी पार्टी तो, जां तां सरकार ने खुद ना पढ़िया होवे कि सानूं तां आप नहीं पता, जां फिर उहदे विच कुछ जिहड़ी विरोधी पार्टियां तो जां लोकां तो लुकाउण वाली गल होवे तो लुकाउण वालियां गल्लां करके सानूं बिल्कुल ऐन मौके ते बिल दित्ता, असी किसानां करके साथ दित्ता कि इह ना मैसेज आवे कि जिहड़े ने कोई राजनीतिक पद्धर ते कोई इत्थे जिहड़ा असी दो फाड़ हां, सो उह मैसेज तां असी दित्ते पर अज फिर कहने आ साडे अपोजिशन दे लीडर भी आ गए ने अज हिंदी में अज फिर क्या विरोध है। हां जी हमारा विरोध ये है कि ये कानून नहीं बनाए, ये सिर्फ अमेंडमेंट की तजवीज की है और अमेंडमेंट भी उन कानूनों में जो सेंटर ने ऑलरेडी बनाए हैं वो अपने ही कानूनों में अमेंडमेंट कैसे कर देंगे। इससे पहले किसान जो हैं वो रेलवे लाइनों पर बैठे हैं, लड़ाई तो सेंटर के साथ ही है, लड़ाई का तो कोई बदलाव हुआ नहीं, लड़ाई उन्हीं के साथ चलेगी, लेकिन कांग्रेस इसको ये समझ रही है हमने जीत लिया जी, कैप्टन साहब ने एक हिस्ट्री क्रिएट कर दी जी, किसानों का रखवाला बन गया। नो ये कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स है, ये कैप्टन साहब ऐसे पहले भी करते रहे हैं, वो हर घर में एक लिखती रूप में कार्ड देके आए थे गारंटी कार्ड के कैप्टन ने सौ चुकी तो थोड़ी नौकरी पक्की, मतलब घर घर नौकरी का ये गारंटी कार्ड देके आए थे
किनको मिल गई ये पता है सबको। तो ये भी जो इन्होंने बनाए हैं ये वैसे ही एक धोखे के कार्ड हैं ताकि किसानों के संघर्ष को डीरेल किया जा सके। किसान अभी भी वहीं बैठे हैं, लड्डू जो बांट रहे हैं वो सिर्फ कांग्रेसी बांट रहे हैं, किसान के घर पे ना तो दिवाली है ना ही किसान के चूल्हे में आग है। तो हम ये एक कहने के लिए आए हैं कि MSP की गारंटी ले पंजाब सरकार, पंजाब सरकार अपनी तरफ से MSP दे। इसी बात को लेकर आज भी विधानसभा में हंगामा हुआ है, वॉकआउट हुआ है, और उसके लिए मैं चीमा साहब से कहूंगा। देखो जो अज विधानसभा शुरू हुई, विधानसभा शुरू होने तो बाद बहुत सारे मामलों के उत्ते सारे विधायकों ने बोलने की कोशिश की। अमन अरोड़ा जी ने जिहड़ा पॉइंट आउट किया क्योंकि असी आ MSP वाला मुद्दा जिहड़ा धोखा नहीं MSP देवे कैप्टन सरकार, ये मुद्दा जिहड़ा हैगा अज पंजाब दी विधानसभा दे विच कैप्टन साहब के सामने उठाना चाहते सी, पर लेकिन जदों सानू बोलन दिता गया तो मैं खड़े होकर मैं कहा भी साढ़े विधायक बोलना चाहते हैं, तो मैं खड़े होकर स्पीकर साहब को बेनती की कि यह जिहड़ा भवन आ पंजाब जिहड़ी विधानसभा की आ यह पंजाब के लोगों की आ, पंजाब के चुने हुए 117 MLA की आ, पूरे पंजाब की आ, तो इनू कांग्रेस का भवन ना बनाओ। स्पीकर साहब तुसी पंजाब सरकार के बुलारे नहीं हैगे, तुसी पूरे सदन के बुलारे हो, तुसी स्पीकर हो, पूरी पंजाब की विधानसभा के स्पीकर हो, तुसी ये रोल अदा ना करो कि तुसी इस तरह लग रहे हो कि जिवें तुसी कांग्रेस पार्टी के बुलारे होवो, और इस तरह लग रहा क्योंकि तुहानू सब नू पता मीडिया नू 3 दिन का सैशन लग रहा, पहला 1 दिन का सीगा, फिर असी जोर दिता 2 दिन का हो गया, फिर असी दोबारा ट्राई किया 3 दिन का हो गया, 3 दिन मीडिया ने अलाउ नहीं किया गया, मीडिया अंदर नहीं सी, जिन्नियां गल्लां विरोधी धिरां ने बोलियां एक भी मीडिया के जरिए पंजाब च बाहर नहीं आ रही क्योंकि उत्थे अणऐलानी जिहड़ी एमरजेंसी आ उह मीडिया ते लाई होई हैगी। सो असी कह रहे सी कैप्टन साहब ते सारा कैमरा जिहड़े सरकारी कैमरे ने जदों कैप्टन साहब बोलदे ने सिर्फ उत्थे फोकस हुंदे ने, जदों विरोधी धिरां बोलदियां ने कोई जिहड़ा हैगा कैमरा नहीं चलदा गा। सो उस समय कैप्टन जिहड़ा पंजाब दे स्पीकर साहब ने कहा कि विरोधी धिर अज कोई भी चीज़ नहीं बोल सकती, ना सानू नेम किया, ना साडे खिलाफ कोई रेजोल्यूशन पास किया, सानू कहा गया कि जिहड़ी विरोधी धिरा खास तौर पर आम आदमी पार्टी वह इस विधानसभा का जिहड़ा सत्र आ उस कोई गलबात नहीं होगी, तुसीं बैठ के सुन सकते हो, तुसीं विधानसभा कुछ नहीं बोल सकते। तो वो प्रोटेस्ट वजों आम आदमी पार्टी जिन्हें समुचे MLA साहबान ने असी वाकआउट किया गया, सरकार तो साड़ी मंग सी कि मिनीम सपोर्ट प्राइस जिहड़ी आ वो पंजाब सरकार डिकलेयर करे, क्योंकि जिस तरह पहला मान साहब ने दसिया, जिस तरह मीत हेयर जी ने एक्सप्लेन किया गया कि कल के जिहड़े कानून ने वो किवें पंजाब दे पंजाबीयत नाल पंजाब नाल किवें धोखा ने, कल असी इको एक मैसेज देने का यतन किया कि पूरा पंजाब कट्ठा गा, पूरा पंजाब इन्हां बिलों का विरोध करता गा, पर जो टैक्नीकलिटीज ने गिया जिहड़ियां घाटा ने गिया वो एक्सपर्ट ने दसिया ने किस तरह यह एक्ट जिहड़ा हैगा ये बहुत सारे एक्टां दी वायलेशन आ, किस तरह इस एक्ट दे नाल कोई जिहड़ा मसला नहीं हल होना गा। सो अज असी वाकआउट जिहड़ा किया गा क्योंकि साडी जिहड़ी जवान आ पूरे पंजाब की जिहड़ी आवाज आ उस आवाज़ नूं दबाउण दे लई पंजाब विधानसभा के अंदर कैप्टन साहब ने स्पीकर साहब ने रोल नवाया गा, साढ़े तो जी आने लाने की पाबंदी लाई गई। सो हूँ मैं अमन अरोड़ा जी को कहूँगा जिहड़े कुछ पॉइंट जिहड़े हैगे ने रह गए उन्होंने एक्सप्लेन करनगे बाद दे देना सवाल। दोस्तों साथियों सत श्री अकाल, दोस्तों मेरे तो पहला साढ़े पार्टी प्रधान भगवंत मान जी ने, हरपाल चीमा जी ने, मीथेर जी ने सारी गल की है, मसला सिर्फ और सिर्फ एको गल है कि MSP एश्योर्ड गरंटिड मिलनी चाहिए, लीगल राइट है जिहड़ा वह किसानों मिल सकता है। मोदी सरकार भज गई तो असी यही उस दिन धरने के अरविंद केजरीवाल जी ने कहा कि सारे किसानों जिहड़ा लीगल राइट है वह मिलना चाहिए, असी भी कल उही मांग कर रहे थे। तो कैप्टन अमरिंदर सिंह ने जो असी सारे ने मसला चके, कैप्टन अमरिंदर सिंह खड़े होकर कहते हैं कि साढ़े को पैसे नहीं है, हुण अज असी उन्होंने पैसे किवें इकट्ठे किए जा सकते हैं यदा भी हल दसन लगे थे, पर उन्होंने सानू सारे बोलन नहीं दिता है। मैं थोड़े सन्मुख रखना चाहना कि अज एक विजिलेंस कमीशन के नाल द पंजाब स्टेट विजिलेंस कमीशन बिल 2020 ये इन्होंने पेश किया, जो ये बिल सानू मिले सॉफ्ट कॉपी यदि ईमेल आई है ऐतवार रात को 8:30 बजे यानी कि 18 तरीक न 19 तारीक न मैं यदि अमेंडमेंट सी जी दे दिती, तो उस दिन या अगले दिन इन्होंने सवेरे 10 बजे मैनू आ बिल की अमेंडमेंट नहीं पेश कर सकता, मैं ये रिजेक्ट करके दे दी। तो यदा कारण की सीगा ये लिखे कि ऑनरेबल स्पीकर ने इस करके रिजेक्ट कर दिता कि मिनीम क्लीयर 2 डेज यानी कि 48 घंटे हजे नहीं हो कि 48 घंटे पहला देना सीगा। मैं ये पूछना चाहता सीगा कि थोड़ी मेल है जो सानू बिल है वह ऐतवार रात को 8:30 बजे मिलता है, तो
मंगलवार को तुम मैंने रिजैक्शन दे कागज हाथ च फड़ा दें 36 घंटे 48 घंटे किवें पूरे हो सकते हैं। मैं ये स्पीकर साहब तो सरकार तो पूछना चाहता सीगा इन्हें चाहता सी इस बिल दे विच है कि इस बिल दे विचों जे सही मायने दे विच MSP जोगे पैसे ने जो कढ़े जा सकते हैं। पंजाब दे विच असीं लंबे समय तो मान साहब चीमा साहब सारी पार्टी कहती आ रही है कि 30-35 हज़ार करोड़ रुपये जिहड़ा वह माफिया के हत्थां दे विच चला जांदा सरकार के लीडरां दे अफसरां दे कोल चला जांदा वह लैके किवें आना वह विजिलेंस राही लैके आंदा जा सकता है। इस दे विचों कहिंदे कि विजिलेंस कमिशन बनावांगे ते कमिशन बनाउण लई कमेटी बनाऊ किहड़ा कमिशन दे जिहड़े चीफ और मैंबर ने अपॉइंट कौन करूगा मुख्यमंत्री स्पीकर ते सीनियर मोस्ट मंत्री ते उन्हां दी रिकमेंडेशन दे उपर स्टेट गवर्नमेंट है जिहड़ी उह चीफ डायरेक्टर ऑफ विजिलेंस लाएगी। मेरे कहने का मतलब है कि सिफारिश से स्टेट चीफ सैकटरी स्टेट चीफ विजिलेंस कमिश्नर और एडमिनिस्ट्रेटिव सैकटरी मेरे कहने का मतलब है कि सरकार माफिया चला होंदियां ने सरकारी सारे बंदे ने जोड़े उ विजिलेंस कमिश्न के सारे का रोल है। मैं ये अमेंडमेंट ये देनी चाहता सीगा कि जो भी विजिलेंस कमिश्नर चीफ कमिश्नर अपॉइंट करने ने उहदे विच लीडर ऑफ ऑपोजिशन मैंबर होना चाहिए उहदे च चीफ जस्टिस पंजाब एंड हरियाणा मैंबर होना चाहिए ताकि एक न्यूट्रल एक ईमानदार बंदा जिहड़ा उह चीफ विजिलेंस कमिश्नर लग सके ताकि वह सारे दे उपर नज़र रख सके। पर यह अज कैप्टन अमरिंदर सिंह की सरकार खुद आप क्लीन चिटा मंडन वाली सरकार है जिहड़ी वह बन चुकी है। आ हुण दो मसलों के उपर स्कॉलरशिप स्कैम के उपर भी और जिहड़ा जमीनदार नूरपुर बेदी दे विच स्कैम होया उहदे बारे भी कैप्टन अमरिंदर सिंह क्लीन चिट साधु सिंह धर्मसोत नूं दे चुके। सो डाकू चोरां नूं अपॉइंट कर रहे हैं चोर अगे सिफारिशां करके जेब कतरे नूं अपॉइंट कर रहे हैं पंजाब किवें बचूगा जे ये ईमानदार होण ते उस कमेटी दे विच लीडर ऑफ ऑपोजिशन और जे चीफ जस्टिस हुंदे ते एक चंगा कमिशन बन सकदा जिहड़ा कि सारे माफिया नूं कंट्रोल करन दे चंगी भूमिका निभा सकदा है। पर क्योंकि इहनां दी नीयत दे विच खोट है जिहदी वजह करके अज ना पैसा आ रहा ते ना MSP है जिहड़ी उह देण दे लई हत्थ खड़े करी जांदे ने जिस दिन आम आदमी पार्टी दी अरविंद केजरीवाल जी दी सोच वाली सरकार पंजाब दे विच बन जांदी है उस दिन पूरे किसानों नूं सारे पंजाब दे किसानों नूं MSP एश्योर्ड लीगल राइट देण दे लई आम आदमी पार्टी है जिहड़ी उह वचनबद्ध है। ये असीं गल अज रखनी चाहुंदे सी पर उह सुणन दी बजाय उन्होंने सानूं बाहर कढ़ना बेहतर समझिया हुण मान साहब डिस्कस करनगे। इही कांग्रेस है जिहड़ी लोक सभा दे विच कहिंदी है कि सानूं बोलण नहीं दित्ता जांदा हैं असीं अपोजिशन च हाँ सानूं बाहर कढ दित्ता जांदा साडे माइक बंद कर दित्ते जांदे ने ते इही कांग्रेस सत्ता च इत्थे इत्थे कहिंदे जी असीं अपोजिशन नूं बोलण नहीं दिंदे। सो कहना कुछ होर करना कुछ होर ये नहीं चलूगा। आम आदमी पार्टी मुख विरोधी धिर होने का फर्ज निभाउंदी रहेगी इन्हां बिलों के कल्ले कल्ले कलॉज बारे आने वाले दिनों भी असीं किसान जथेबंदियों नूं भी और खेती विज्ञानियों नाल भी सलाह करके लोगों भी दसते रहेंगे असीं हर वक्त किसानों के नाल हाँ उहदे वास्ते जो कुछ भी सानूं करना पवे असीं किसानों वास्ते कुछ भी करने तैयार स्वामीनाथन तो बाद 850 रुपए उत्थे पैसे दे रहे हैं सर बिल तो कुछ भी नहीं है ये तो कागज है ये तो कागज है इन्हें केड़ा कानून लागू हो गया अज तो कुछ भी नहीं असीं तो ऑलरेडी किसानों नूं एक मिनट दिल्ली दे विच 20,000 रुपए पर एकड़ जे कोई जिहड़ी बेमौसमी बरसात हुंदी है वह मिलता है बिना किसी गरदौरी तो गरदौरियां बाद च ने ते दिल्ली दे विच 800 तो 850 रुपए MSP तो उपर भा मिल रहा है असीं तो ऑलरेडी उत्थे किसानां नूं सर इहदा कोई फायदा ही नहीं इहदा कोई फायदा ही नहीं इह तां कागज़ है इह तां मेहनत है कुछ भी नहीं है। कल तुसीं नाल भी सर मैं कैसी फिर मैं पहले क्या मैसेज दित्ता पहला पंजाब ने केंद्र दे खिलाफ देखो पता की देखो गल तां सुन जवाब दे रहे जवाब दे रहे जवाब दे रहे एक मिनट कला कला प्लीज जवाब कला कला मैं आनसार गल करी एक मिनट मैं आनसार गल करी कि असी कल हालांकि सानू बिल बहुत जिस तरह अमन होरें दस्या है इन मौके ते 5-10 दिन पहला देख के बिल ते बिल नू हाउस पहुंच पास करा के उस तो बाद राजभवन जाण दा मैसेज आया तो असी कल ये मैसेज देन च कामयाब होए हां पंजाब वाले सारे सेंटर नू कि असी इस मामले ते इकट्ठे हां पर
मन मर्जी करे चाहे फुल झड़िया अतिशबाजियां चलाउन कांग्रेस सर, यह उन्होंने गलत फहमी है। असं विरोधी धिर का रोल जोड़ा वो निभाते रहेंगे। इन बिलों दलॉज ने कमजोरिया ने वो पब्लिक को असं दसते रहेंगे। नहीं असी बिलों से कह जी हम एम एस पी जी है उन्होंने कहता एम एस पी तो घट जो खरीदूगा तीन साल जो सेंटर ने एम एस पी ना दी फिर कि घट कड़ा बद विधानसभा के अंदर इन्हों पंजाब एक्ट लियाने चाहिए सी ना कि अमेंडमेंट उन्होंने कन्फ्यूज ना करो। नंबर एक कल असी इस करके सरकार दे नाल इन्हां बिलां दे नाल खड़े हैं क्योंकि किसान जथेबंदियां नाल सारे नाल साडा गलबात हुई सलाह मशवरा आया ते असी वे चाहुंदे सीगे कि नरेंद्र मोदी जी नूं और जे कल नूं सुप्रीम कोर्ट दे विच वी जाणा पैंदा तां इह सुनेहा जावे कि समुच्चा पंजाब इन्हां काले कानूनां दे खिलाफ है। नंबर वन असी इह नहीं चाहुंदे सीगे कि कल नूं इही कांग्रेसी जिन्हां दे आपदे दिल काले ने आपदे मन काले ने कल नूं इह कहण कि इह तां जी देखो आम आदमी पार्टी बीजेपी दी बी टीम है। साडा समझ लो मेरी गल, साडा कल्ले कल्ले दी रिकॉर्डिंग है जिहड़ी, ओह रिकॉर्ड चक के देख लो विधानसभा दा। असी उन्हां नूं इह गल कही है कि काले कानून ने जिहड़ी गल दे उपर कैप्टन अमरिंदर सिंह ये आप कही जाएगी पता नहीं गोरले साहब इहदा मंजूरी देणगे नहीं देणगे, राष्ट्रपति साहब मंजूरी देणगे नहीं देणगे, कोर्ट दे विच जित्तांगे या नहीं जित्तांगे, ये गल तुसीं साडे डिबेट ने जिहड़े घड़ा के देख लो तीन महीने दे असीं इही गल कह रहे हां। नाल असीं सारे ने इह गल कही है, नाल असीं सारे ने इह गल कही है कि मोदी चोर है, मोदी दे मन च मैल है, ते पंजाब सरकार क्यों नहीं एम एस पी अश्योरेंस दिंदी हैगी, क्यों नहीं लीगल गरंटी दिंदी हैगी। वो कहिंदे पैसे है नहीं गे, असीं कहा पैसे नहीं दिंदे तुहानूं असीं दसदे हां, लैंड माफिया, सैंड माफिया, रेत माफिया, बिजली माफिया, सारे माफिया बंद कर लो ते 25-30 हज़ार करोड़ इस आ जाएगा। अज ये साड़ी मसला असी ये नहीं चाहते सीगे कि किसी के मन च यह जाए कि आम आदमी पार्टी इस गल ते कोई डिवाइडेड स्टैंड है। साडा स्टैंड है जिहड़ा उस दिन अरविंद केजरीवाल जी ने धरने दे विच की कहा कि कल्ले 6% किसानों नूं क्यों मिलती है एम एस पी, पूरे पंजाब पूरे मुल्क दे 100% किसानों नूं मिलनी चाहिए है। वह साडे नैशनल लीडर ने, उन्होंने 100% किसान लोगों की गल की है, किसानों की गल की है। असी पंजाब दे वसिंदे हाँ, असी पंजाब की 3.25 करोड़ जनता को जिहड़ा 70% जिहदे च किसान है असी उन्हां नूं एम एस पी का लीगल राइट मिलना चाहिए। असी इहदी गल की है, यही गल कल की सी, यही गल अज करांगे ते यही गल सारी उम्र करते रहांगे जिस दिन तक आम आदमी पार्टी की और अरविंद केजरीवाल जी की सोच वाली सरकार नहीं बन जाती हैगी उस दिन तक असी गल करते रहेंगे। सो मेरी तुहानू हत्थ बन के बेनती है, एक मिनट मेरी तुहानू हत्थ बन के बेनती है, कृपा करके डोंट कन्फ्यूज द इशूज। जे असी कल इन्ना ही काले जो काले कानूनों रद्द कर दी तो असी पहले दिनों कहिंदे आ रहे हां कि केंद्र सरकार का कानून है जिहड़ा वह पंजाब सरकार नहीं रिजैक्ट कर सकती हैगी, अमेंड नहीं कर सकती हैगी। जे अमेंड करनगे स्पीकर जिहड़े राज्यपाल ने परमिशन देन, फिर गवर्नर देन, फिर कोर्ट के जावांगे। कोर्ट के भी ये क्लीयर एस्टैबलिश्ड लॉ है कि जे एक इशू के उपर दो सरकार केंद्र सरकार ते राज सरकार कानून बना देन ते जिहड़ा केंद्र सरकार का कानून हुंदा है वह प्रवेल पाउन करदा है। सो यह सिर्फ और सिर्फ पंजाब दे लोकां नूं, मैं मेरी कल्ली कल्ली डिबेट चक के देख लो, मैं ये कहना रहा कि लोकां दी अखां दे विच कट्टा पा के 22 दे विच वोटां लैण दी कोशिश ना करना। आई कुछ इन्होंने 2004 दे विच कीता सीगा पाणियां दे बिल ते, अज 16 साल हो गए, दसो मैनूं समझाओ पाणियां दे बिलां दा एसओईआ दे कोई मसला लोआ पानी च मधाणी पा के रिड़क पा दी 16 सालों से उही रिड़की जा रहे हैं ते आही काम इन्होंने हुण करता। मैं कहना तुसी नहीं जो नहीं कर सकते हैगे इन्हां नूं रिजेक्ट, घट्टो घट्ट तुसी इन्नी अश्योरेंस दो कि असी एम एस पी आप लीगल राइट देवांगे। की गल्ल है जी, आम आदमी पार्टी खुद स्पेशल सैशन दी डिमांड करदी आई है। सुनो एक मिनट, स्पेशल सैशन दे नाल नाल सुनो एक मिनट, असी मंग कीती है, असी इह मंग तां नहीं कीती हैगी कि एम एस पी पंजाब सरकार ना दे, इही तां असी मंग करदे रहे हां। इह जे एक मिनट एक समझ लो मेरी गल नूं, असी सारी रात विधानसभा दे अंदर कट्टी और इस उम्मीद आस दे नाल कट्टी जिवें कहिंदे सीगे कि असी लासानी बिल लैके आवांगे। सानूं तां इह उम्मीद सीगी कि शायद इह एम एस पी दे लीगल राइट दा बिल लैके आउण, जे आही बिल जिहड़े कल सानूं दित्ते ने इह कल दी बजाय परसों दे दिंदे ते साडा परसों भी इही स्टैंड हुंदा ते फिर असी एक मिनट फिर असी इस गल दा इशू होर जोरदार तरीके नाल चकदे कि तुसीं लीगल राइट क्यों नहीं दित्ता हैगा इन्हां कानूनां दे। असी मंग जरूर करदे आ रहे हां, इहदा ਨੇ।
ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਆਲ ਪਾਰਟੀ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸੈਸ਼ਨ ਬੁਲਾਓ, ਪਰ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਕੀ ਆਉਣਾ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ। ਅਮਨ ਜੀ, ਵੀ ਜਸਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਨੋ ਕਿ ਬਿੱਲ ਦਾ ਆਪ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਨ ਦਿੱਲੀ ਬ੍ਰਿੰਗ ਬੈਟਰ ਬਿਲਸ ਦੈਨ ਦਿਸ। ਪਲੀਜ਼ ਲਿਸਨ, ਮੈਂ ਲੈਟ ਮੀ ਕਲੀਅਰ। ਨੰਬਰ 1, दिल्ली में ये जो काले कानून आए हैं ये इससे सिर्फ और सिर्फ पंजाब और हरियाणा का जो फार्मर है 6% पूरे मुल्क का वो इफेक्ट हो रहा है। इससे ना महाराष्ट्र का, ना मध्य प्रदेश का, ना दिल्ली का कोई किसान इफेक्ट नहीं हो रहा। किसान के जो ऊपर इफेक्ट आना था उसको तो अरविंद केजरीवाल जी 3 साल पहले ऑलरेडी उसको स्वामीनाथन के मुताबिक 900 रुपए अपनी जेब से देके उसको तो प्रोटेक्ट कर चुके हैं। अब जिस सुनिए जिस बिल को की कोई वैलिडिटी नहीं है वो दिल्ली सरकार के विधानसभा में आए या ना आए, हाउ डज दैट मेक ए डिफरेंस, समझाइए मेरे को। हम अरविंद केजरीवाल जी का स्टैंड बड़ा स्पष्ट है कि मैं अपने लोगों को, मैं किसानों को बेवकूफ नहीं बनाऊंगा। उन्होंने अपनी जेब से दे दिए। जो बंदा 30,000 करोड़ का बजट को लेके 65,000 करोड़ तक जा सकता है उसने दे दिया, और इन्होंने 3 साल में 60,000 करोड़ का कर्जा चढ़ा दिया। सो इस करके हमारा कहना मतलब ये है कि एमएसपी दी जा सकती है, पैसा जब आएगा। पैसा लाने के लिए नियत साफ और नीति चाहिए। मैं सिद्धू जी गल करदा कि कांग्रेस ये ना समझे कि असी कोई पंजाब दे किसानों वास्ते कोई रेवोल्यूशनरी, पता नहीं कोई कल दा जिवें कहिंदे सी ना अमरिंदर सिंह जी कि अज हिस्टोरिक डे है। सिख अमेंडमेंट का बिल पास करके उन्होंने देता, उन्होंने चाह के परा मारना है। किसानों की समस्या उत्थे दी उत्थे रहूगी, बजाए किसानों को अपील करन दे कि तुसीं धरने खत्म कर लो, कोला नहीं हैगा, खाद नहीं हैगी। प्रधानमंत्री ने क्यों नहीं गल करते सीएम साहब कि किसानों ने गल करो, किसानों उत्थों बेइज्जती करके मोड़ता उन्होंने, उन्होंने कोई मिलनी नहीं आया, अफसर आए दो वो आ गए वापस आ गए। सो इस करके किसानों के संघर्ष का असीं पहले भी साथ दे रहे थे, हुण भी साथ दे रहे हैं। खुद किसानों के पोतां सानूं कली कली गल का पता है। कैप्टन साहब अखां च कट्टा पाउण दी कोशिश ना करन, सारे बिलों के कलॉज कली कली गल असीं लोकां सामने भी रख। एक सेकंड, मेरा सवाल ये है कि जब 24 जून को भगवंत मान जी ने ऑल पार्टी मीटिंग में कहा, हम सब ने कहा कि सीएम साहब आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से टाइम लीजिए, हम सारे आम आदमी पार्टी के एमएलए एमपी नंगे पैर वहां चल के जाएंगे। कैप्टन अमरिंदर सिंह आज शो कर दे कि उन्होंने 5 महीने में कब टाइम मांगा उनसे, जब टाइम ही नहीं मांगा। कल कहते हैं कि मैंने राष्ट्रपति जी से 2 नवंबर से लेके 5 नवंबर तक का जो टाइम मांगा है, अरे भैया मेरे को आप बताइए कि बेवकूफ क्यों बना रहे हो? राष्ट्रपति इसमें क्या कर सकते हैं? आप प्रधानमंत्री को आपने चिट्ठी नहीं लिखी, आपने टाइम नहीं मांगा। हम आज भी कहते हैं कि टाइम लेना तो प्रधानमंत्री से के पास जाके लें, क्योंकि पैसा उन्होंने रिलीज करना है, राष्ट्रपति ने नहीं करना। वहां जाके चाहे धरना लगाना पड़े, चाहे भूख हड़ताल पे बैठनी पड़े, मसला हल उस बंदे से होएगा, नरेंद्र मोदी से, जिसने ये कांटे पंजाब के लिए बोए हैं। थैंक यू। चलो बस।